Hi everyone, my name is Pooja Rawat and I'm taking this series of current affairs on the ARD section of NABARD, which is the Agriculture and Rural Development. And this is fifth such session on that series. Those who are watching this for the first time, you can also go and check out the previous sessions too, right? Also, you can subscribe to our channel and press this bell icon for the latest updates. You can also join our Telegram channel to get access to the free quizzes, and you can also post your queries there, right? Let's start our session. This is the first question. Under Agri Clinic and Agri Business Centers, okay? Agri Clinic and Agri Business Centers scheme, agriculture graduates are given training on entrepreneurship development for a period of how many months? Okay? So under this scheme, there is a provision of training to the agriculture graduates, jo fresh graduates hain agriculture mein, ya diploma holders hain, PG graduates hain, un sabhi ko ye opportunity di jati hai ki they can get training on the entrepreneurship development. Okay? You have to identify this training is for how many months. Here the correct answer is A, that is the 2 months. Let's read about this in detail. Okay, Agri Clinic and Agri Business Centers. So this is under Ministry of Agriculture and Farmer Welfare. So Ministry of Agriculture has launched this scheme. What is the objective? To provide self-employment opportunities. ठीक है, तो entrepreneurship development के ऊपर training है, तो obviously it will provide self-employment opportunities to the unemployed agriculture graduates, agriculture diploma holders, as I already mentioned that, right? Then the agriculture and biological science graduates with PG in agri-related courses. So agriculture se related jo bhi courses hai, usme aap diploma holder hai, graduates hai, postgraduates hai, aap sabhi ko ye training jo hai paane ka mauka milega. And basically the objective is to provide self-employment opportunities. Second, टू सपोर्ट एग्री डेवलपमेंट. ठीक है, क्योंकि एग्री बिजनेसेस को ही प्रमोट करेगा. ठीक है, एग्री एंटरप्रेन्योरशिप, एग्री प्रेन्योर्स बनाने की बात करता है, सो इट विल ऑल्सो सपोर्ट आवर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट. ठीक है, थर्ड इज प्रोवाइडिंग एक्सटेंशन सर्विसेज टू द फार्मर्स एज पर द लोकल नीड्स ऑफ फार्मर्स. अब एक्सटेंशन सर्विसेज क्या होता है? दिस इज बेसिकली टेक्निकल नो हाउ. ठीक है, तो टेक्निकलिटीज होती हैं क्रॉप प्रोडक्शन की, उसके बारे में फार्मर्स को हेल्प करेगा. ठीक है, तो एक्सटेंशन सर्विसेज प्रोवाइड करेगा. अंडर दिस स्कीम एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स आर गिवन 2 months ट्रेनिंग ऑन द एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट फॉलोड बाय द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ द नीड बेस्ड एग्री बिजनेस वेंचर्स. ठीक है, वंस द ट्रेनिंग इज डन एज पर द नीड, एग्री बिजनेस वेंचर्स विल ऑल्सो बी सेटअप. ठीक है, ये हो जाता है. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. Let's talk about the implementing agency first. Here the implementing agency is the National Institute of Agriculture Extension Management. Okay, this is an institute managed and this will cater to the training component of the scheme. ठीक है, जो capacity development का काम होगा that will be done by this managed institute, which is the National Institute of Agriculture Extension Management. That is the technical जो know-how training होगी, capacity development होगा, that will be done by managed. And then there's an another organization NABARD for the disbursement of subsidy and monitoring the credit support. तो जितना भी loan वाला component होगा, ठीक है, credit subsidy की जहाँ पे भी बात होगी, NABARD will enter into that. Let's move on to the second question here. It says National Career Service Project is a flagship scheme of which ministry? ठीक है, यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट दिस प्रोजेक्ट, वेरी इंपॉर्टेंट वन. ठीक है, देयर इज अ पोर्टल, एनसीएस पोर्टल हियर, एंड दिस इज अ फ्लैगशिप स्कीम ऑफ, यू हैव टू आइडेंटिफाई विच वन ऑफ दीज इज द करेक्ट आंसर. मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट, और मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. ठीक है, क्योंकि ये एक पोर्टल है तो ऐसा लग सकता है कि शायद मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स होगा, है ना, बट यहाँ पे करियर है. So the correct answer here is the Ministry of Labour and Employment. So Ministry of Labour and Employment ने ये project launch किया है. इसमें detail में पढ़ते हैं इसके बारे में.
So this is a 5-year mission mode project launched by Prime Minister on 20th July 2015. ठीक है, launched year जो है आपको याद रखना है, within the umbrella of the e-governance plan. You must have heard about the national e-governance plans, NEGP. ठीक है, जो कि किसके अंदर है? मेती के अंदर है, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. ठीक है, इसके अंदर बहुत सारे मिशन मोड प्रोजेक्ट्स हैं, विच आर द इंडिविजुअल प्रोजेक्ट्स. ठीक है, मिशन मोड प्रोजेक्ट्स हैं, इंडिविजुअल प्रोजेक्ट्स हैं अंडर द अम्ब्रेला स्कीम ऑफ नेशनल ई गवर्नेंस प्लान प्रोजेक्ट. ठीक है, तो इसको आप याद रखना है यहाँ पे. देन दिस इज अ डिजिटल सेंट्रलाइज्ड पोर्टल. ठीक है, एक पैन इंडिया पोर्टल है विच प्रोवाइड्स वॉट अ वाइड रेंज ऑफ करियर रिलेटेड सर्विस. तो करियर रिलेटेड जो भी सर्विसेज हैं, चाहे वो काउंसलिंग हो, जॉब सीकर्स को जॉब प्रोवाइडर्स के साथ कनेक्ट करना हो, या बेसिक यूटिलिटी सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, उन सभी के बारे में ये इंफॉर्मेशन देगा. सो इट विल इंक्लूड योर जॉब सर्च, जॉब मैचिंग, करियर काउंसलिंग एज आई टोल्ड यू, इंफॉर्मेशन ऑन जॉब फेयर्स जो कि रेगुलर जॉब फेयर्स कंडक्ट होते हैं उसके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलेगी. देन इट विल ऑल्सो प्रोवाइड द सर्विसेज ऑफ लोकल सर्विस प्रोवाइडर्स, जैसे कि ड्राइवर, प्लम्बर्स या जो भी हाउस होल्ड और अदर सर्विसेज होती हैं, वो उन सभी सर्विस प्रोवाइडर्स के बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल जाएगी. देन इट हैज़ ऑल्सो स्टार्टेड ऑफरिंग फ्री ऑनलाइन करियर स्किल ट्रेनिंग. ठीक है, तो कैपेसिटी डेवलपमेंट जो कॉम्पोनेंट है दैट हैज़ ऑल्सो बीन एडेड अंडर दिस प्रोजेक्ट. ठीक है, तो ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा, दैट वुड बी फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर ऑल द जॉब सीकर्स रजिस्टर विद इट. The course has been launched in partnership with TCSI and this is a unit of Tata Consultancy Services and so this course has been launched along with this organization. Let's move forward. This is the third question. Let's read about this. Consider the following statement with respect to the Indian silk industry. ठीक है, सेरीकल्चर है, इंडियन सिल्क इंडस्ट्री के बारे में जानते हैं. फर्स्ट स्टेटमेंट सेज इंडिया इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क इन द वर्ल्ड. लार्जेस्ट प्रोड्यूसर बोला जा रहा है, दिस इज रॉन्ग. चाइना इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सिल्क एंड इंडिया इज द सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ द सिल्क इन द वर्ल्ड. सो रिमेंबर दिस, वेरी इंपॉर्टेंट. देन द सेकेंड स्टेटमेंट सेज इट प्रोड्यूसेस ऑल द 4 कमर्शियली नोन वराइटीज ऑफ सिल्क. ठीक है, तो ये इंडियन सिल्क इंडस्ट्री की यूनिकनेस है, डिस्टिंक्टिवनेस है कि जितनी भी चारों जो वैरायटी हैं वो इंडिया में पाई जाती हैं, विच इज द मलबरी, एरी, टसर एंड मुगा. तो ये चारों वैरायटीज इंडिया में मिलती हैं. सो दिस स्टेटमेंट इज एब्सोल्युटली करेक्ट. द थर्ड स्टेटमेंट सेज इंडिया सिल्क इंडस्ट्री हैज द बेनिफिट ऑफ लो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन. यस, दिस वन इज ऑल्सो राइट. कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इज लेस. व्हाई? बिकॉज वी हैव चीप लेबर. ठीक है, तो चीप लेबर है जिसकी वजह से जो इनपुट कॉस्ट हो जाती है वो कम हो जाती है, और अगर इसको एक्सपोर्ट किया जाए तो प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो जाता है बिकॉज आपकी इनपुट कॉस्ट जो है वो कम है. राइट, जब इनपुट आपका कॉस्ट जो है वो कम लगेगा, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आपकी कम लगेगी, तो ऑब्वियसली जो आपका मार्जिन होगा वो बढ़ जाता है. सो दिस वन इज ऑल्सो करेक्ट. द करेक्ट आंसर हेयर इज सी, दैट इज सेकेंड एंड थर्ड, फर्स्ट वन इज रॉन्ग. लेट्स टॉक अबाउट इन डिटेल. So India is the second largest producer of silk. As I already told you, China is first. Remember this. And all the 4 varieties of silk can be grown in India. ठीक है? Among these 4 varieties, mulberry accounts for majority. This is account for around 70% of the total silk production in our country. Then India's silk industry has the high export potential. जैसे कि मैंने पहले भी mention किया, it has high export potential. Why? Because of its distinctiveness, ठीक है, and the low cost of production. Cheap labor India में है, वो easily available है, जिसकी वजह से the cost of production is very less and the profit margin is quite high. So it has high export potential. Currently giving employment to 9.43 million people. It's huge, right? It's giving employment to lot of people, of which sizable number belongs to the economically weaker section. सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है, और इसीलिए जो गवर्नमेंट है वो सेरीकल्चर को प्रमोट करने के लिए बहुत इनिशिएटिव ले रही है, बहुत एम्फेसाइज कर रही है, क्योंकि इसमें जो एम्प्लॉयमेंट है वो ज़्यादातर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, पर्टिकुलरली विमेन जो हैं इसमें एम्प्लॉयड हैं,
ठीक है, और इसीलिए इसका इम्पोर्टेंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, तो सिग्निफिकेंस इज क्वाइट अमोर, ठीक है, ये याद रखिएगा. लेट्स टॉक अबाउट अ फोर्थ क्वेश्चन. दिस इज द एस्पायर स्कीम, अ स्कीम फॉर द प्रमोशन ऑफ इनोवेशन, रूरल इंडस्ट्रीज एंड एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है, ये कीवर्ड्स इनसे याद रखिएगा, इनोवेशन, रूरल इंडस्ट्रीज एंड एंटरप्रेन्योरशिप. दिस वॉज लॉन्च बाय मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई. मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई इज माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस. इट्स मेन ऑब्जेक्टिव आर, ठीक है, ये आपको आइडेंटिफाई करने हैं व्हाट आर इट्स मेन ऑब्जेक्टिव. फर्स्ट ऑप्शन इज क्रिएट न्यू जॉब्स एंड रिड्यूस अनएम्प्लॉयमेंट, सॉरी, ठीक है, रिड्यूस अनएम्प्लॉयमेंट. तो ये तो यहाँ से पता ही चल रहा है आपको, एंटरप्रेन्योरशिप है, न्यू वेंचर्स जो होंगे वो एस्टैब्लिश होंगे, तो ऑब्वियसली इट्स गोइंग टू रिड्यूस अनएम्प्लॉयमेंट एंड गोइंग टू क्रिएट अ लॉट ऑफ जॉब्स. देन प्रमोट एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर इन इंडिया, ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है. देन ग्रास रूट इकोनॉमिक डेवलपमेंट एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल, है ना, क्योंकि रूरल इंडस्ट्रीज को प्रमोट करेगा, रूरल इंडस्ट्रीज को प्रमोट करेगा, यानी कि लोकल लेवल पे जो है जॉब क्रिएट होगा, लोकल लेवल पे लोगों को जॉब्स मिलेगी, तो क्या होगा, इनकम का सोर्स जनरेट होगा एंड दिस विल लीड टू द इकोनॉमिक डेवलपमेंट एट द ग्रास रूट लेवल, राइट. सो दिस वन इज ऑल्सो करेक्ट. देन इट विल फैसिलिटेट इनोवेटिव बिजनेस सोल्यूशन फॉर द अनमेट सोशल नीड्स. जो सोशल नीड्स आपकी फुलफिल नहीं हो पा रही थी, दिस स्कीम इज गोइंग टू फुलफिल दैट. तो यहाँ पे इनोवेशन मेंशन है एंड दिस विल फैसिलिटेट इनोवेटिव बिजनेस वेंचर्स. सो ऑल ऑफ दीज ऑप्शंस आर करेक्ट. द करेक्ट आंसर हियर इज डी, दैट इज ऑल ऑफ द अबव. ओके, लेट्स टॉक अबाउट द एस्पायर मोर. सो द स्कीम इज लॉन्च्ड बाय माइक्रो स्मॉल मिनिस्ट्री ऑफ माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस and this will promote innovation in rural entrepreneurship through the rural business incubator. To isko yaad rakhiyega, livelihood business incubators. Then there is another component, that is technology business incubator and the fund for startup creation in the agro based industries. To kya kya hoga, pehla to livelihood hai, to obviously it will try to connect the job seekers and the job providers, theek hai, to livelihood create karega. Then technology, टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट प्रोवाइड होगी इसके अंडर. देन देयर इज अ फंड ऑफ फंड फॉर द क्रेडिट रिक्वायरमेंट, ठीक है. दिस स्कीम हैज अ फंड ऑफ 200 करोड़, ठीक है, तो द कॉर्पस इज 200 करोड़. द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ स्पायर स्कीम आर, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस, न्यू जॉब्स, प्रमोट एंटरप्रेन्योरशिप, ग्रास रूट इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इनोवेटिव बिजनेस सोल्यूशन फॉर द अनमेट सोशल नीड्स. And will also promote innovation to further strengthen the competitiveness of MSME sector. ठीक है, तो जब innovative solutions आते हैं तो obviously एक competitiveness उस sector में आपको देखने को मिली जाती है. Let's move on to the last question of today's session. This one is about Padhna Likhna Abhiyan. ठीक है, this Padhna Likhna Abhiyan has been recently launched by the Government of India on the Literacy Day 2020. अब आप लोगों को ये बताना है कि लिटरेसी डे किस डे को होता है, ठीक है, उसका दिन जो है, वो डेट जो है, वो क्या है, वो आपको बताना है. इट फोकसेस ऑन अचीविंग 100% लिटरेसी बाय व्हिच ईयर, ठीक है. सो पढ़ना लिखना अभियान 2020 में लॉन्च किया गया था एंड इट फोकसेस ऑन, इट्स एम इज टू अचीव 100% लिटरेसी बाय 2030, ठीक है, डी इज द करेक्ट आंसर हियर. Let's talk about in detail Padhna Likhna Abhiyan. Okay, this was launched on Literacy Day in 2020. तुमने पता ही है, it focuses on achieving 100% literacy by 2030. You know that. This Padhna Likhna Abhiyan has been rolled out to replace Sakshar Bharat Abhiyan. ठीक है, तो Sakshar Bharat Abhiyan इससे पहले जो है वो इंडिया में implement हो रहा था and this was launched in 2009. 2009 में लॉन्च किया गया था और इसका एम था 80% लिटरेसी, ठीक है, 80% लिटरेसी इसका एम था, ऑब्जेक्टिव था, और 2009 में इसको लॉन्च किया गया था और इसमें फंक्शनल एंड न्यूमरेसी जो लिटरेसी है वो अचीव करनी थी अमंग दी एडल्ट पीपल, ठीक है. सो दिस वाज अबाउट दी साक्षर भारत अभियान, नाउ इट हैज़ बीन रिप्लेस्ड बाय पढ़ना लिखना अभियान. फॉर दिस पर्पज नीति आयोग हैज़ अंडरलाइन 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट. अब एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स
आई थिंक आपको पता होंगे जिनके जो ह्यूमन इंडिकेटर्स होते हैं वो काफ़ी पुअर होते हैं, है ना। और इनको एस्पिरेशनल इसलिए कहा जाता है क्योंकि ऐसा बोला जाता है अगर इन डिस्ट्रिक्ट्स में को इम्प्रूव कर दिया जाए, इनके जो ह्यूमन इंडिकेटर्स हैं उसको इम्प्रूव कर दिया जाए, तो ओवरऑल इंडिया का जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा वो खुद ब खुद हो जाएगा। ठीक है, तो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इस इन बहुत ज़्यादा फोकस किया जाएगा। अंडर दिस स्कीम मैसिव लिटरेसी प्रोजेक्ट्स विल बी लॉन्च्ड, सॉरी, ऑन द ट्राइबल एंड फॉरेस्ट एरियाज। तो ये इनके फोकस एरिया हैं, प्रायोरिटी एरियाज हैं ट्राइबल एंड फॉरेस्ट एरियाज, प्रिजन्स, स्लम्स विथ टेक्नोलॉजी एज अ फैसिलिटेटर। ठीक है, इन सारे एरियाज में, ये जो रिमोट एरियाज हैं, ट्राइबल फॉरेस्ट एरियाज अलॉन्ग विद प्रिजन्स एंड स्लम्स, इन सभी में एम्फसाइज किया जा रहा है कि लिटरेसी जो है वहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी थ्रू द यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी, थ्रू द यूज़ ऑफ मोबाइल ऐप्स, ठीक है, ई फाइल्स जो हैं उनके थ्रू यहाँ जो है लिटरेसी प्रमोट की जाएगी। बाई ड्राइविंग द टेक्नोलॉजी इन, क्वालिटी एजुकेशन विल बी इम्पार्टेड इन द बैकवर्ड एरियाज विद द क्रिएशन ऑफ ई मटीरियल्स, ई फाइल्स, ई पी डी एफ्स जो भी होती हैं, मोबाइल ऐप्स एंड मोर। सो दिस इज ऑल अबाउट टूडेज सेशन। I hope you like it, and in case you have any queries, do post it down, and you can also post your queries in our Telegram channel. We'll like to reciprocate, right? And thank you for today's session. We'll see you in the next one. Bye-bye.